तो ब्रोन कोम चूस लिया करो, बहुत जबरदस्त है। चूस भी सकते, खा भी सकते। छोटे बच्चे एक एक, बड़े दो दो, और जिनको भयंकर उपद्रव है वो तीन तीन गोली खा सकते हैं। और जब फेफड़े के ऊपर अटैक करता है ना कफ कोल्ड, ये अलग, ये कोरोना के ही भाई बंधु है। अलग अलग प्रकार के ये छुटर मुटर, कुछ ऐसे बैक्टीरिया वायरस, कुछ ऐसे फंगस होते हैं, कुछ ऐसे इन्फेक्शंस होते हैं अंदर, फिर वो इन्फ्लेमेशन पैदा कर देते हैं और बहुत नाजुक होता है फेफड़ा, उसको घेर लेते हैं। हम उसको दूर करने के लिए लपेट भी लगाते हैं। पतंजलि बाम की तो सभी लगा सकते हैं, गीली लपेट तो हल्दी, अदरक, लहसुन, प्याज, दिव्य धारा की लगवाते हैं। लपेट लगा करके धूप में बैठाते तो सन थेरापी भी हो गई, लपेट थेरापी भी होगी, लेप लपेट थेरापी, प्रलेप। अब खाली 2 औषधियां ही ले लेना, बाकी तो लक्ष्मी विलास है, संजीवनी वटी है, कर्क्यूमिन गोल्ड है, आसारी पाउडर के साथ अभ्रक भस्म, सहस्रपुटी, स्वर्ण वसंत मालती, ये भी सब प्रयोग करवाते हैं। लेकिन मात्र 2 औषधियां, अब 2 औषधियां बताता हूं, मात्र 2 औषधियां। खाली पेट स्वासारी गोल्ड ले लो, एक एक या 2 कैप्सूल शहद में डाल करके धीरे धीरे चाट लो। चाटने से, अवले के रूप में लेने से अलग प्रकार का बेनिफिट होता है। और जिनको बहुत ज़्यादा शुगर बढ़ा हुआ है तो गर्म पानी के साथ ही ले लो। गर्म पानी में कैप्सूल डाल दो, उसका पाउडर निकाल करके उसको सिप सिप करके पी जाओ। धीरे धीरे गला भी सीखता चला जाएगा। आपके गले की जो बैक्टीरिया है वो काफ़ी तो गर्म पानी से ही मर जाते हैं। ये गर्म पानी अपने आप में औषध है। खाली पेट स्वासारी वटी या स्वासारी गोल्ड, और खाने के बाद ब्राउन कोम ले लो, बस। खाली पेट स्वासारी, खाने के बाद ब्राउन कोम, एक एक या 2 अपने आवश्यकता के अनुसार ले लो। मात्र इन 2 औषधियों से करोड़ों लोग अपने फेफड़े को बचा सकते हैं। फेफड़े को ठीक करने के नाम पर, लंग ट्रांसप्लांट करने के नाम पर खूब लूट मची हुई है। और इसमें भी वही स्टीरॉइड देते, लंग फाइब्रोसिस, सार्कोइडाइसिस, बीमारियों के, ब्रोंकाइटिस, नाम अलग अलग धर देते हैं, साइनोसाइटिस, कफ, कोल्ड, जो भी है, नजला, जुकाम, अस्थमा, दमा। अब इतनी सी बात है, पूरी एलोपैथी में कफ रोगों के लिए कोई दवाई नहीं है। जो कफ सिरप बनाते भी हैं वो सब टेम्परेरी रिलीफ वाले और नशीली चीज़ें हैं। इसलिए आपने देखा होगा जितने भी कफ सिरप हैं एलोपैथी के,